नमस्कार दोस्तों, मैं रवि कुमार ऑल इलेक्ट्रॉनिक रिपेयर चैनल में आप सबको स्वागत करता हूं। दोस्तों आप देख पा रहे होंगे हमारे पास एक 4440 का एम्पलीफायर आया हुआ है। इसमें प्रॉब्लम है कि जब हम इसमें पावर देते हैं, देने के बाद यहाँ पे कुछ भी यहाँ पे पावर इन करता है दोस्तों, और हमिंग आता है, ऑडियो साउंड नहीं आ रहा है। दोस्तों आप देख पा रहे होंगे, आइए हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पर ये बीटी मोड पे है, हम इसको एफएम मोड पर ले चलेंगे। अब देख पा रहे हैं दोस्तों एफएम मोड पर है, पर यहाँ पर कोई भी साउंड नहीं दे रहा है दोस्तों। तो आइए दोस्तों इस एम्पलीफायर को कैसे रिपेयर किया जाए, वो सारा चीज़ हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे, सिखाएंगे कि किस प्रकार से किया जाए दोस्तों। और दोस्तों मैं ये भी बताना चाहूँगा कि हमारे चैनल पे आपको ऑल इलेक्ट्रॉनिक का रिपेयरिंग वीडियो मिलेगा, और जो भी मिलेगा बिल्कुल राइट मिलेगा, फेक वीडियो कभी भी नहीं मिलेगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, हमने सभी नट पहले ही से खोल के रखे थे कि ज़्यादा टाइम लॉस न हो। ठीक है दोस्तों, अब देख पा रहे होंगे दोस्तों, यहाँ पे इस प्रकार से हमने खोल लिए हैं। और इस बोर्ड को भी हम बाहर निकालेंगे दोस्तों। बाहर निकालकर इसमें हम वोल्ट मेजर करेंगे कि यहाँ पर कितना वोल्ट बन रहा है सो, क्योंकि हमारा सबसे बेस जो होता है दोस्तों, मेन चीज़ यही होता है कि यहाँ पे सबसे पहले हम वोल्ट चेक करेंगे। वोल्ट चेक करने के बाद साउंड क्यों नहीं आ रहा है, क्या प्रॉब्लम है, कहाँ से प्रॉब्लम हो, सारा चीज़ हम आपको बताएंगे दोस्तों। तो बस इस वीडियो पे बने रहे दोस्तों। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले हम इसका पावर निकाल देंगे, और निकालने के बाद इस बोर्ड को हम खोल लेते हैं, बाहर निकाल लेते हैं दोस्तों। बस इस वीडियो पे बने रहें। हम इसको खोल लेंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे हमने खोल दिए हैं। और आइए हम इसको सभी टेस्ट कर लेंगे। यहाँ पे एक वायर भी छूटा हुआ है, तो ये दूसरे चैनल का दोस्तों। जो हमारा ब्लूटूथ मॉड्यूल आता है दोस्तों, इसमें लेफ्ट और राइट होता है, और ये सिंगल आईसी है, तो इसलिए एक ही सिग्नल का काम रहता है दोस्तों, ऑडियो सिग्नल का। तो आइए सबसे पहले हम यहाँ पर इसमें पावर देंगे, और पावर देने के बाद चेक कर लेंगे दोस्तों कि इसमें कितना पावर बन रहा है और कहाँ से कैसा बन रहा है सो। ठीक है दोस्तों, तो बस इस वीडियो पे बने रहें। और जैसा ही हम इसमें पावर देते हैं दोस्तों, पावर देने के बाद हमारा ये जो स्पीकर है वो हमिंग करने लगता है दोस्तों, पर साउंड नहीं देता है। यहाँ पे उंगली को थोड़ा भिजा ले, और भिजाने के बाद आप ऐसे भी टच कर देख सकते हैं दोस्तों। आप देख पा रहे होंगे कोई भी कुछ नहीं है, कोई साउंड नहीं दे रहा है। यहाँ पे आप क्या करें, डीसी मल्टीमीटर को 20 डीसी पे सेट करके, और आईसी के 4 नंबर पिन पर आप चेक कर ले दोस्तों। आप देख पा रहे होंगे मीटर में 1824 बन रहा है, 18.24 वोल्ट बन रहा है दोस्तों। ये बिल्कुल ठीक है दोस्तों, पर आईसी में प्रॉब्लम होने की वजह से यहाँ पे साउंड नहीं दे रहा है दोस्तों। तो आइए सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस आईसी को निकाल देंगे। कस्टमर बोल रहे थे कि लाइट पे चल रहा था, और लाइट जाने के बाद उन्होंने जनरेटर चालू किया और जनरेटर पे डायरेक्टली लगा दिया, जिसके वजह से ऐसा प्रॉब्लम आया है दोस्तों। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको हमने पावर से निकाल दिया है, और निकालने के बाद इस आईसी को हम निकाल लेंगे बाहर, और निकाल कर इसमें दूसरा आईसी हम लगाएंगे दोस्तों। तो बस इस वीडियो पे बने रहे दोस्तों। इस आईसी को निकाल कर हम आपको दिखाते हैं। आईसी को निकालने में टाइम लग जाएगा, इसलिए हम वीडियो को रोक कर उसके बाद निकालते हैं दोस्तों। आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, हमने आईसी को निकाल लिए हैं। ठीक है, और आइए यहाँ पे हम दूसरा आईसी लगाएंगे दोस्तों। आईसी लगाने से पहले हम इस सभी पिनों को साफ कर लेंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, ये हो गया हमारा आईसी 4440 का। हमने यहाँ पे पेस्ट भी लगा दिए हैं, और पेस्ट लगाने के साथ साथ आइए हम यहाँ पे इसको लगा भी देंगे दोस्तों।
ठीक है दोस्तों, आप देख पा रहे हैं हमने यहाँ पे लगा दिए हैं। और लगाने के बाद इस साइज को भी नाप लेंगे। और नाप की इस तरीके से हम जो एक्स्ट्रा होगा उसको कट कर कर हम लगा देंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे हमारा बिल्कुल मिल गया है। अब यहाँ पे हम सभी को कट भी कर देंगे एक्स्ट्रा लेग को, और बाकी हम सोल्डरिंग कर देंगे दोस्तों। जो एक्स्ट्रा लेग है इसको हम कट कर रहे हैं। और दोस्तों 4440 एम्पलीफायर में अगर आईसी आपका ख़राब है कि सही है, उसको चेक करने के लिए सबसे पहले आप क्या करें, आपको वोल्टेज मेजर कर लेना है कि अगर वोल्ट बन रहा है आईसी पे, अगर वोल्ट बन रहा है दोस्तों तो उसको चलना है। अगर नहीं चल रहा है तो आपका आईसी ख़राब है। और कैसे चेक करें कि आईसी आपको कैसे चेक करना है कि चल रहा है कि नहीं चल रहा है, तो आपको इस प्रकार से हाथ में थोड़ा लगा ले, पानी लगा ले, भिगा ले, और इस प्रकार से जब आप टच करेंगे दोस्तों तो आपको हमिंग करेगा, वाइब्रेट करेगा, बोय बोय आवाज़ करेगा, तो आपका आईसी सही है। अगर नहीं कर रहा है तो आपका आईसी ख़राब है। स्पीकर को वायर लगाने के बाद इसमें पावर दे दे, पावर देने के बाद इस पर स्पीकर का वायर कनेक्ट कर देना है। और कनेक्ट करने के बाद आपको इस प्रकार से चेक कर लेना है। अगर ऐसे करने से आपका आवाज़ दे रहा है तो आपका आईसी ठीक है, अगर नहीं दे रहा है तो आईसी आपका ख़राब है दोस्तों। चेक करने के लिए इसे बहुत सारे विधि है दोस्तों, पर एकदम सरल तरीका है ये। आइए दोस्तों, हम सभी को यहाँ पे पहले सोल्डरिंग कर लेते हैं, उसके बाद हम आपको चेक कर कर दिखाएंगे। 100 नहीं 110% हमारा ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा दोस्तों। ये छोटा मोटा प्रॉब्लम है, उतना कोई भारी प्रॉब्लम नहीं है। आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, हमने यहाँ पे बिल्कुल इसका काम कर दिए हैं। आइए अब हम आपको चेक कर कर दिखा देते हैं। इसमें पावर देंगे बस थोड़ी देर के लिए। देख पा रहे होंगे दोस्तों, हमारा ये प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो गया है दोस्तों। तो आइए अब हम इसको सेट कर देते हैं। और दोस्तों कोई भी 4440 का सेट हो, कैसा हो, अगर सबसे पहले उसको चेक करना है पावर चेक करने के बाद 4 नंबर पे आपको जो पावर दिखाई देंगे आपका 12 वोल्ट से ऊपर होना चाहिए। अगर वो आपका बिल्कुल ठीक है तो उंगली से इस प्रकार से जब टच करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। अगर वाइब्रेट करेगा तो ठीक है, वाइब्रेट नहीं करेगा तो आपका ख़राब है। जैसे कि आइए हम आपको दिखाते हैं दोस्तों। आप देख पा रहे हैं दोस्तों, इस प्रकार से आपको चेक कर लेना है। और आपका अगर आईसी ख़राब निकले तो उसको चेंज कर कर दूसरा लगा दीजिए, बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों अगर ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें। इस काम को सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों।